प्यारे विद्यार्थियों, अज आपां इंग्लिश का नवा टॉपिक शुरू करन जा रहे हैं कॉन्सोनेंट्स। अज आपां इहदे विच इन्हां दी आवाज़ां बारे ज्ञान हासिल करांगे। जिवें कि इंग्लिश का जो भी आपां अल्फाबैट बोलते हैं पढ़ते हैं तो इसनूं की कहने आ बी। की कहने आ बच्चों? बी। बी फॉर बॉल, ठीक है बच्चों। बी फॉर बलून। भावे अक्षर तो आपां बी बोलते हैं पर इहदी साउंड जिहड़ी है वो ब निकलती है। इस करके सानू कई बार शब्द पढ़न दे विच समस्यावां दा सामना करना पैंदा है। इस करके हुण आपां इसदी साउंड बारे ज्ञान हासिल करांगे। इन्हां अल्फाबैट्स दी ध्यान नाल सुनना बच्चों। आ की है बच्चों? सी। की है बच्चों? इंग्लिश दा अल्फाबैट सी। ये किस साउंड करेगा बच्चों? क ते स। किहड़ी दो साउंडा करेगा बच्चों? क ते स। इहदे विच आपां सिर्फ पहला क साउंड बारे ही ज्ञान हासिल करांगे। आपां जदों भी इहनूं बोलना है सी किहड़ी साउंड कढेगा बच्चों? क दी। इसी तरह ही डी किहड़ी साउंड कढेगा बच्चों? ड दी। एफ किहदी साउंड कढेगा बच्चों? फ दी। जी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ग ते ज दी। इहदे विच आपां पहला सिर्फ जी दी ग साउंड बारे ही गल करांगे। एच किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ह दी। जे किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ज दी। के किहदी साउंड कढेगा बच्चों? क दी। एल किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ल दी। एम किहदी साउंड कढेगा बच्चों? म दी। अगे देखो बच्चों, एन किहदी साउंड कढेगा बच्चों? न दी। इसी तरह ही नेक्स्ट विच देखो बच्चों, पी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? प दी। क्यू किहदी साउंड कढेगा बच्चों? क्वा। की करेगा बच्चों? क्वा। किहड़ी साउंड कढेगा बच्चों? क्व। आर किहदी साउंड कढेगा बच्चों? र दी। एस किहदी साउंड कढेगा बच्चों? स दी। टी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ट दी। वी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? व दी। डब्ल्यू किहदी साउंड कढेगा बच्चों? व दी। एक्स किहदी साउंड करेगा बच्चों? क्स। की साउंड करेगा बच्चों? क्स। की साउंड करेगा बच्चों? क्स। वाई किहदी साउंड कढेगा बच्चों? य दी। जेड किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ज दी। किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ज दी। एक बार दोबारा तो बी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ब दी। सी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? क दी। डी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ड दी। एफ किहदी साउंड कढेगा बच्चों? फ दी। जी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ग दी। एच किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ह दी। जे किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ज दी। के किहदी साउंड कढेगा बच्चों? क दी। एल किहदी साउंड कढेगा बच्चों? ल दी। एम किहदी साउंड कढेगा बच्चों? म दी। एन किहदी साउंड कढेगा बच्चों? न दी। पी किहदी साउंड कढेगा बच्चों? प दी। क्यू किहदी साउंड कढेगा बच्चों? क्वा। की साउंड करेगा बच्चों? क्वा। आर किहदी साउंड करेगा बच्चों? र दी। एस किहदी साउंड करेगा बच्चों? स दी। टी किहदी साउंड करेगा बच्चों? ट दी। वी किहदी साउंड करेगा बच्चों? व दी। डब्ल्यू किहदी साउंड करेगा बच्चों? व दी। एक्स किहदी साउंड करेगा बच्चों? क्स। की साउंड करेगा बच्चों? क्स। वाई किहदी साउंड करेगा बच्चों? य दी। जेड किहदी साउंड करेगा बच्चों? ज दी। हुण बच्चों आपां इसनूं बी कह के नहीं बुलाना, बी कह के नहीं अक्षर पढ़ना, आपां इसनूं इसदी आवाज़ तो ही पढ़ांगे। देखो बच्चों किवें पढ़ोगे? ब क ड फ ग ह ज क ल म न प क्व र स ट व क्स। की साउंड करेगा बच्चों? क्स। य ज। एक बार फिर दोबारा तो ज य क्स व ट स र क्व प न म ल क ज ह ग फ ड क ब। बच्चों इन्ना ये जिहड़ी आपां साउंड्स कीतियां ने कॉन्सोनेंट्स दियां, इन्हां नूं बड़े ही ध्यान नाल तुसीं बार-बार रिवाइज करी जाना है ते इसनूं इस तरह नाल अपने दिमाग विच बिठा देना है। जदों भी आपां कोई भी अक्षर कोई भी शब्द पढ़ीए तां आपां साउंड तो ही पढ़ीए,
ठीक है बच्चों, अल्फाबेटिकली बी कह के ना पढ़िए या सी कह के ना पढ़िए या डी कह के ना पढ़िए, आप ब तो शुरू करिए या क तो शुरू करिए या ड तो शुरू करिए। थैंक यू।